बैक टू चैनल गाइस, और स्वागत है आपका एकदम नई वीडियो में। और क्या हाल है आपके, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज मेरे पास में है पावर बैंक और ये है रॉक कंपनी का। तो मैं अभी आपको बता दूं कि अभी मैंने परचेज़ किया है, मुझे थोड़ा सही लगा था, अब बहुत सस्ते में मुझे मिल रहा था तो मैंने ये परचेज़ कर लिया है। हालांकि इसकी अनबॉक्सिंग ऑलरेडी हो चुकी है, मतलब पैकेट तो ऑलरेडी ओपन है इसका, क्योंकि मैंने चेक किया था जब मंगाया था, तभी चेक किया था, वीडियो नहीं बना पाया। और कितने एमएच की बैटरी मिली मेरे को और कितना डिस्काउंट था वेबसाइट पे जब चल रहा था मैंने मंगाया। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन को पे क्लिक करके उसे सब्सक्राइब कर लेना, और उसके बराबर में एक बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना। उससे फ़ायदा क्या होगा कि जो मेरी आने वाली वीडियो होंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप वीडियो वहाँ से वॉच कर सकते हैं। तो लाइक करना ज़रूर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइज़ ये रहा और रॉक का जो पावर बैंक है डब्बा, ये है इसका डब्बा। और ये डब्बा ऑलरेडी ओपन हुआ है, आप देख सकते हो, यहाँ से ओपन कर दिया था। और ये रहा इसका इनवॉइस। तो ये इनवॉइस जो है इसके साथ में ही आया है। तो एक काम करते हैं, इसको तो रखते हैं हम साइड में। तो अभी करते हैं इसको ओपन, इस पैकेट को। तो गाइज़ ये पैकेट ऑलरेडी ओपन है, मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। मैंने इसको ऑफिस में एक बार ओपन करके देख लिया था जब मंगाया था। तो इसको रखता हूँ मैं साइड में, इसमें हमें कुछ नहीं करना है। और ये रहा वो पैकेट, और ये इसके साथ में है कुछ इस तरह का। बाकी इसके अंदर कुछ नहीं है, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। तो गाइस इसके साथ में आई है माइक्रो यूएसबी केबल, जिसको आप कनेक्ट करके चार्जर में लगा सकते हो और इसको चार्ज कर सकते हो। और यही इसको यहाँ से कनेक्ट करना है। और अभी इसकी बात की जाए, ये है 13,000 mAh की, इसकी जो पावर बैटरी है वो 13,000 mAh की है। जो इसका पावर आउटपुट है वो है 5 वोल्ट और 2 एम्पियर का, 2.1 एम्पियर है ये। और देखना है इसको यूज़ करके किस तरह का ये प्रोडक्ट है। मैं आपको बता दूं गाइस, ये मेरे को बहुत ही सस्ते में पड़ गया है। अमेज़ोन से मैंने मंगाया है ओनली 500 रुपीज़ में, 500 में ये मेरे को मिल गया है। और मैंने इसे कंपेयर किया था, कि एमआई का था जो 10,000 mAh की बैटरी के साथ में था। उसकी जो कीमत थी वो था 1000 रुपये का, कम से कम 1000 रुपये उसकी कीमत थी। तो ये मेरे को हाफ में मिल गया है ओनली 500 में। तो मेरे को सही लगा है। अभी मैं इसको देखता हूँ, यूज़ करता हूँ, जिस तरह का ये रहेगा तो बताऊँगा आपको कि किस तरह का ये प्रोडक्ट निकला है। तो गाइस इस छोटी सी वीडियो में बस इतना ही है। एक छोटा सा आपको मुझे बताना था कि मैंने पावर बैंक परचेज़ किया है, बहुत ही चीप और कम रेट में मेरे को ये मिल गया है। तो अगर आपको ये प्रोडक्ट लेना है तो मैं अमेज़ोन का इसका मैं लिंक आपको दे दूँगा नीचे, आप वहाँ से लिंक को चेक कर लेना। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना, बाय बाय ना।